इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, पौड़ी के सतपुली में आज हो सकती है भारी बारिश। सतपुली कस्बे में प्रशासन ने जारी किया है अलर्ट। बीते दिनों की बारिश से घरों और दुकानों में घुसा पानी। आने वाले कुछ दिनों के लिए जारी किया गया है अलर्ट। नदी नालों के पास रहने वाले लोगों को दी है चेतावनी। हर खबर में होगी हमारी नजर। खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।